of Bird School. How are you all? Hope you all are enjoying this week. But I think I know the inner secret of yours, that you all are getting bored at your homes. Am I right? क्या आप सब अपने घर में इतने टाइम के बाद बोर होने लगे हो? Yeah, I got some calls of yours that you are getting bored, आपको स्कूल जाने का मन कर रहा है, आपको टीचर से मिलने का मन कर रहा है, आपको अपने फ्रेंड्स से मिलने का मन कर रहा है. So I am here कि मैं आपकी थोड़ी सी बोरियत को खत्म कर दूँ. And for the parents, I am here to guide your students and children in a very organized and interesting manner. I request you all to help me in the same. And हम ही मिलकर इनकी बोरियत को थोड़ा सा कम कर सकते हैं. So let us start with some very fun and special activities for our angels and whoever wants to get participated in. So angels, what are you waiting for? Let's come in and have this interesting fun activities with us. These activities are not only included for fun, but it leads to a mental development as well. It also focuses on the fine motor skills of the students. वो पॉसिबल थिंग्स जो आप अपने घर में बैठ के कर सकते हो, जिसमें आप भी इंजॉय करें और आपके बच्चे भी इंजॉय करें. लेट्स गेट स्टार्टेड. सी व्हाट वी गोना डू इज, हम हर वीक आकर संडे टू संडे विल अपलोड अ वीडियो लाइक इन दिस मैनर. मैं आपको कुछ फाइव एक्टिविटीज दूंगी जिनको आपको घर में करना है. एंड द पेरेंट्स हैव अ स्पेशल टास्क इन इट कि आपको उसकी फोटोग्राफ या वीडियोज जिस टाइम बच्चे उसे परफॉर्म कर रहे हैं उसी टाइम रिकॉर्ड करके या उसकी स्नैप लेके हमें हमारे व्हाट्सएप नंबर पे सेंड करनी है. यू हैव टू सेंड इट ऑन आवर व्हाट्सएप नंबर. सो आई एम गोना स्टार्ट विद आवर प्रायोरिटी लिस्ट. इन दिस द नंबर वन प्रायोरिटी ऑफ आवर्स फॉर दिस वीक फॉर यू ऑल कम्स फ्रॉम द GA सब्जेक्ट. व्हाट सब्जेक्ट? जनरल अवेयरनेस. सो लेट्स गेट स्टार्टेड. द फर्स्ट थिंग व्हेनेवर समवन मीट्स यू, व्हाट ही आस्क्स यू, आपसे क्या पूछा जाता है? व्हाट इज योर नेम, आपका नाम क्या है? So you have to learn this thing that my name is, like my name is Angelica. So you also say, let's say your name is Rishan. So you can say my name is Rishan. Okay, the next one is who I am. Boy or girl? So who I am, can you guess me? Yay, I am a girl. The next thing is how old are you? If you are of age 5, you can say I am 5 years old. The next thing is in which class do you read? In which grade you study? So you can say I read in primer, primer A, primer B, or I read in primer C. In which class, whatever class you read, you can say. So this you have to make a separate video. Activity is from the colors. You don't know about the colors? Yeah. Can you see which color is this? Ye kaun sa color hai? This is red color, right? So the next activity is with the red color. What we have to do with the red color? We have to select or collect 5 to 10 red colored objects like this. I have a red pen. So you also have to search in your home that where are the red objects. If this is a red object, point it out that this is a red object. This is a red object. Okay, and then you have to name it that this is a red pen. This is a red paper. Ye ek red pen hai aur ye ek red paper hai. And then you have to sing the red color song. What you will sing? Red color, where are you? Here I am, how do you do? Okay, so the next activity is from the number word. Are you excited? Yeah. So in number word, what we can read first? That is the pre-math concept. We have to learn about the pre-math concept. Pre-math concept mein sabse pehle kya aata hai? That is the big and small. What we have to read? This is big, this is small. Okay? Ye bada paper hai aur ye chota paper hai. Isn't it? So, aise hi aapko apne ghar mein 5 objects big select karne hai aur 5 objects small select karne hai. And usko compare karna hai ki which one is big and which one is small. Kaun sa bada hai, kaun chota hai. And you have to send us a video. Okay. Then the next thing is triangle. You know the shape triangle? Yes. This is a triangle. Triangle has 3 sides, right? We are counting now. 1, 2 and 3. So you have to select triangle. First of all, make a knowledge of triangle. Ki isse hum triangle kehte hain. Now there is a very interesting activity with this triangle. What you have to do? आपको क्या करना है? अपने मामा को थोड़ा सा disturb करना है and you have to make
triangle breads and sandwiches. Bread ko triangle ke shape mein cut karke you have to prepare. So triangle sandwich banane ke liye, if you want the recipe, then you can message us on our WhatsApp number and we'll give you the recipes. वीक से हम आपको जो भी डिफरेंस चीजें होंगी वो सब आपको व्हाट्सएप पे प्रोवाइड कर देंगे इधर फ्रॉम द स्टोरी इधर फ्रॉम द रेसिपीज और इधर फ्रॉम द सिंगिंग सॉन्ग्स राइम्स स्टोरीज एनीथिंग ओके सो आप हमें व्हाट्सएप करेंगे और वहां पे हम आपको सेंड कर देंगे एंड दैट्स हाउ यू मे हैव टू मेक योर ब्रेड सैंडविचेस यानी ट्रायंगल सैंडविचेस ओके सो द नेक्स्ट एक्टिविटी इज ऑब्जेक्ट काउंटिंग व्हाट यू हैव टू डू ओके सी आई हैव टू पेंस दो पेन है मेरे पास आई हैव टू काउंट वन एंड टू सिमिलरली आपको भी ऐसे फाइव सिमिलर ऑब्जेक्ट्स को रखना है एंड यू हैव टू काउंट लाइक यू कैन काउंट फाइव चेयर्स वन टू थ्री फोर फाइव ओके एंड यू हैव टू सेंड अ वीडियो और फोटोग्राफ देन कम्स योर इंग्लिश लैंग्वेज इन इंग्लिश लैंग्वेज वी हैव अ वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक दैट इज आवर स्टोरी एवरी नाइट वॉट यू कैन डू यू कैन लर्न अ स्टोरी हम आपको एक वीडियो सेंड करेंगे जिसमें कि बहुत ही प्यारे तरीके से हमारा न्यू स्टोरी बताया गया है विच स्टोरी इज दिस द क्रो एंड द पिक्चर यू हैव टू नैरेट इट इन योर ओन वे आपको उससे थोड़ा सा लर्न करके थोड़ा सा असिमिलेट करके व्हाट यू हैव टू डू आपको अपनी तरह से स्टोरी को नैरेट करना है और हमें सुनाना है ओके यू कैन डू दैट यस ओके देन द नेक्स्ट थिंग इज दिस इज क्वाइट इंटरेस्टिंग क्या टू डू आपने अब तक क्या क्या पढ़ा है इंग्लिश में लाइन्स पढ़े होंगे दिस इज अ स्टैंडिंग लाइन दिस इज अ स्लीपिंग लाइन दिस इज अ फॉरवर्ड स्लैंट लाइन दिस इज अ बैकवर्ड स्लैंट लाइन कर्व अपवर्ड ओपन कर्व डाउनवर्ड ओपन कर्व ओके सो इसी तरह आपको पहले अपने सारे लाइन्स और कर्व्स को एयर में बनाना है एंड देन यू हैव टू राइट इट ऑन योर नोटबुक एंड स्टूडेंट्स याद रखना लिखने वक्त आपकी ग्रिपिंग ट्राइपॉड स्टैंड में होनी चाहिए तभी आपकी राइटिंग परफेक्ट होगी ओके एंड देन लाइंस और कर्व्स के बाद इफ यू आर अ स्टूडेंट ऑफ प्राइमर बी और प्राइमर सी राइट अ पेज ऑफ ए टू जेड और ए टू एम ओके इफ यू आर इन प्राइमर सी राइट द होल कैपिटल ए टू जेड इफ यू आर इन प्राइमर बी देन राइट ए टू एम इन यू आर इन प्राइमर और प्राइमर ए राइट First of all, letter A. How we make it? Forward slant line, backward slant line, sleeping line. Makes a A. Kya bana? A. And we have to make B. Slanting line, up, left open curve, left open curve. Small, small. That will make a B. Okay. Okay. Moving to our next subject. That is our Hindi. Hindi language kise kise pasand hai? आई नो सबको सो हमें क्या करना है हमें पहले हिंदी वर्णमाला की गीत गानी है ठीक है एंड दैट वीडियो यू कैन ऑल्सो गेट फ्रॉम आवर व्हाट्सएप नंबर उसके बाद आपको अपने या तो न्यूज़पेपर से मैगजीन से या बुक्स में ये चार लेटर्स को अक्षर को ढूंढना है ये कौन से अक्षर है मैं आपको नहीं बताऊंगी यू हैव टू सर्च इट एंड आपको बताना है कि ये कहाँ कहाँ है जहाँ भी आपके किसी भी बुक में मैगजीन में या न्यूज़पेपर में जहाँ भी आपको लगे ये अक्षर आपको दिखाई दे रहे हैं तो उसे इनसर्कल करिए और मुझे बताइए बिकॉज मुझे तो पता ही नहीं कि ये क्या है तो आपको मुझे बताना है कि ये क्या है इसे क्या बोलते हैं इनका साउंड कैसा होता है अगर आप प्रैक्टिस करना चाहें तो इधर बराबर ही सही साथ में उसको कलर करना ही सही लेकिन यू हैव टू डू इट ऑन योर नोटबुक एज वेल सर्च भी करना है और नोटबुक पे लिखना भी है एंड यू हैव टू सेंड मी द स्नैप ऑफ योर नोटबुक ओके ओके द नेक्स्ट टास्क इज फॉर आवर पेरेंट्स जब बच्चे ये सब काम कर रहे हो आप प्लीज उनके साथ इनिशिएटिव लें कि आप उसको सपोर्ट करें और उसको और इनकरेजिंग और इंगेजिंग बनाएं सो पेरेंट्स का क्या है वो तो अपना वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं बट व्हाट अबाउट आवर स्टूडेंट्स दे आर गेटिंग बोर्ड इन दिस डेज कितना वो आपको सपोर्ट कर रहे हैं कि वो इस टाइम हार्ड टाइम में अपने फ्रेंड्स फैमिली टीचर्स स्कूल सब कुछ से दूर आपको परेशान तो जरूर कर रहे होंगे बट आपको पूरी तरह सपोर्ट भी कर रहे हैं सो उनको इनकरेज करिए उनका सपोर्ट करते हुए ये जो छोटी छोटी गेम्स और एक्टिविटीज
पढ़ाई से भी रिलेटेड है और कुछ गेम्स जो इस वीडियो के लास्ट में आपको देखेंगी वो सारे उनके साथ इनिशिएट करिए। वीक में 7 days है, आप उनको अपने अकॉर्डिंगली अरेंज भी कर सकते हैं कि आज मेरे को ये 2 activities करा लेनी है, आज ये 2 activity करनी है, आज ये एक्टिविटी करनी है, तो इनसे आपका भी मन लगेगा और बच्चे भी इंजॉय करेंगे। एंड उन सारी वीडियोज और फोटोज को हमारे साथ शेयर करिए एंड वी विल अपलोड इट ऑन आवर फेसबुक पेज। यू कैन गो एंड डाउनलोड इट फ्रॉम देयर। रेफरेंस वीडियोज हैं वो सब भी मिल जाएंगी, यानी कि आपकी रेसिपीज, स्टोरीज, राइम्स एंड जो भी ये चीज़ें कनेक्टिव हैं इन प्रायोरिटी लिस्ट से। इफ़ यू आर स्टूडेंट ऑफ एनी अदर स्कूल एज वेल, सो यू कैन ऑल्सो पार्टिसिपेट, आप भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। यू कैन ऑल्सो सेंड अस योर वीडियोज एंड फोटोग्राफ्स एंड यू कैन रजिस्टर योर नेम विद योर फादर्स एंड मदर्स नेम ऑन आवर व्हाट्सएप नंबर बस ऑन 7541890113। या फिर चीज़ अच्छी लगी होंगी और इस वीक को आप बहुत ज़्यादा इंजॉय करेंगे अपने एंजल्स के साथ। एंड एंजल्स, I want your photographs and videos. Do send it to me. I'll personally take your names here. So, आपसे मैं फिर मिलूंगी। तब तक के लिए, for reference videos, you can contact us on our WhatsApp number. For priority list, you can check our Facebook page. And इसके बाद आपको कुछ fun activities भी मिलने वाली हैं। So, we